दोस्तों आज की हमारी ट्रेन यात्रा होने वाली बांद्रा टर्मिनल और श्री माता वैष्णो देवी कटरा के बीच में चलने वाली स्वराज एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर, जिसका ट्रेन नंबर है 12471। यह ट्रेन वीक में 4 दिन चलती है। दोस्तों अपनी ट्रेन सुबह 11 बजे बांद्रा से निकलने के बाद सूरत, रतलाम, न्यू दिल्ली, अम्बाड़ा, जम्मू के रास्ते अगले दिन शाम को 5:25 पे श्री माता वैष्णो देवी कटरा पहुंचा देती है। इस ट्रेन के अंदर यात्रा मैंने ऑलरेडी की हुई है, आप पूरी वीडियो जाके देख सकते हो। सब्सक्राइब बटन के जस्ट नीचे लिंक आपको दिख रहा होगा, जाके आप पूरी वीडियो वॉच करें एंड ऐसी और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।